एक सुहानी बसंती सुबह है। छोटा सा टिकी अपने गले में गुलाबी स्कार्फ बांधता है। वो बगीचे की ओर निकल पड़ता है। आज फिर उसे फूल तोड़कर शहर जाकर बेचना है। वो फूलों को अपनी छोटी सी ठेली में सजा देता है। फिर वो ठेला खींचते हुए शहर की गलियों में निकल पड़ता है। थोड़ी देर में एक बूढ़ी अम्मा उसके सामने आकर खड़ी हो जाती है। वो मुस्कुराकर कहती है, तेरे फूल ना लूं तो मेरा दिन अधूरा लगता है। टिकी चुपचाप अपनी गाड़ी से एक छोटा सा गुलाब निकालता है और उनके हाथ में रख देता है। वो बस हल्के से मुस्कुरा देता है। दिन के अंत में टिकी अपने लिए एक छोटा सा फूल बचा लेता है। वो आंखें बंद करके उसे सूंघता है और धीरे से कहता है, यही है सुकून।